અંડરવર્લ્ડ ડોન દાઉદ ઇબ્રાહીમ કે જેને ઝેર આપ્યો હોવાની માહિતી હતી ત્યારે હવે તેને લઈ અને મોટા સમાચાર પ્રાપ્ત થઈ રહ્યા છે દાઉદને ઝેર આપ્યાના સમાચારને લઈને મોટા સમાચાર પ્રાપ્ત થઈ રહ્યા છે જે પ્રમાણે સમાચાર પાકિસ્તાનના કરાચી પૂર્વ મેયરે મોટો ધડાકો કર્યો છે તો દાઉદની ખબરને પાકિસ્તાન ક્યારે પુષ્ટિ નહીં કરે એ વાત અઝાકિયાએ જણાવી છે પાક ક્યારેય નહીં સ્વીકારે કે દાઉદ ली आज खबर छे तेनु शू तेनी शू सच्चाई छे दाऊद मरी जशे तो पण चुपचाप तेनी दफन विधि થઈ જશે તે વાત તેમણે કહી दाऊद इब्राहिम अमेरिका यूनाइटेड नेशंस भारत सबके मोस्ट वांटेड टेररिस्ट की लिस्ट में मौजूद है उसने खुल के टेररिज्म किए हैं और बड़े-बड़े आतंक के हमले दाऊद इब्राहिम के नाम से जुड़े हुए हैं पाकिस्तान कंटिन्यूसली ये डिनाई करता रहा है कि हमारे पास है। आज अगर पाकिस्तान ये कंफर्म कर दे कि दाऊद इब्राहिम को जहर दे दिया है तो जवाब कैसे देगा जनरल आसिम मुनीर इस वक्त अमेरिका में सबसे पहले तो अमेरिका ने आसिम मुनीर को कपड़े उतार के उल्टा लटका के छितर मारने के तुम लोगों ने झूठ बोला है तो अगर दाऊद इब्राहिम को जहर दिया गया है तो ये कभी भी कंफर्म नहीं होगा ये मर मरा जाएगा ना तो उसको चुपचाप दफन कर दिया कर देंगे और कोई बाई नहीं कि वो मर चुका हो आज जहर से नहीं तो पहले मर चुका हो किसी को पता ही नहीं है किसी के पास दाऊद इब्राहिम की पिछले कई सालों से कोई फोटो है कोई मौजूद है खबर उड़ती उड़ती खबरें आती हैं वो मोस्टली अफवाहें होती हैं तो दाऊद इब्राहिम के हवाले से वो अगर उसको जहर भी दिया गया है तो कैसे कन्फर्म होगा पाकिस्तान कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेगा कि दाऊद इब्राहिम को जहर दिया है मर गया है जिंदा है हॉस्पिटल में है ये है वो है ये कभी भी नहीं पता चलेगा तो तो ऐसी कोई चीज अभी तक कंफर्मेशन के हवाले से नहीं आ रही फिर भी मैं डिनाई नहीं करूंगा कि यू नेवर नो पाकिस्तान इज ए बनाना रिपब्लिक तो जी प्रमाण अपडेट्स प्राप्त दाऊद ने जहर आप समाचार पर प्रतिक्रिया एक बाद एक सामे आवी रही है

निश्चित रूप से सोशल मीडिया के थ्रू ये खबर पूरे देश में और पूरे विश्व में आ रही है कि दाऊद इब्राहिम को जहर दिया गया है और इसकी हालत गंभीर है तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है अपने देश के लिए भी महत्वपूर्ण है लेकिन विपक्ष इसको विषय को गंभीरतापूर्वक नहीं ले रहा है आप देख रहे हैं कि संसद में भी वो हंगामा कर रहे हैं संसद के बाहर भी हंगामा कर रहे हैं इस विषय पर चर्चा होनी चाहिए थी लेकिन दुर्भाग्य से कांग्रेस ये विषय दबाने के लिए देख रहा है ये न्यूज़ दबाने के लिए देख रहा है तो मैं संसदीय दल के नेता के नाते कांग्रेस की गहर निंदा करता हूँ और विपक्ष जो इंडिया अलायंस है उसकी भी निंदा करता हूँ क्योंकि ये न्यूज दबनी चाहिए और ये न्यूज के अलावा दूसरी विषय के ऊपर चर्चा होनी चाहिए ऐसा उनका जो आग्रह है वो बहुत ही गलत है और इसकी निंदा करते हुए इस विषय के ऊपर गंभीरता गंभीरतापूर्वक सबने चर्चा होनी चाहिए लेकिन अभी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है पाकिस्तान की सरकार के द्वारा या किसी और एजेंसी के द्वारा तो ऐसे में अभी सोशल मीडिया पे खबरें चले लेकिन आपको लग रहा है कि अब जब धुआं उठाए तो कहीं ना कहीं आग लगी होगी निश्चित रूप से क्योंकि दाऊद इब्राहिम अपने देश का दुश्मन था और उसके प्रति ये न्यूज आती है तो उसके उसके विषय पे गंभीरता पूर्वक लेना चाहिए और सभी एक होके इस विषय पे चर्चा होनी चाहिए लेकिन कांग्रेस किसी ना किसी तरह ये न्यूज दबाने के लिए देख रही है ये न्यूज रिकॉर्ड पे न आते हुए सवाल ये नहीं है सवाल ये है कि पाकिस्तान लगातार इस बात को डिनाई कर रहा था कि दाऊद इब्राहिम पाकिस्तान में नहीं है जी, जबकि भारत सरकार डोजियर दे चुकी है पुख्ता सबूत दे चुकी थी लेकिन इसके बावजूद भी तो आज तो पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान बेनकाब हो गया क्योंकि दाऊद इब्राहिम आज जो मुंबई का मास्टरमाइंड है जो दुनिया का मोस्ट वारे वांटेड क्रिमिनल है जी। पूरी दुनिया में और वो पाकिस्तान में है जिसको साफ मना कर रहे थे आज वो कराची के अगर अस्पताल में भर्ती है तो पहले पाकिस्तान इस बात को जवाब तो शू दाऊदना સમાચાર પાકિસ્તાન છુપાવે છે કારણ કે સંકેતો તો એવા જ મળી રહ્યા છે લાહોર કરાચી ઇસ્લામાબાદમાં ઇન્ટરનેટ ગઈકાલ રાતથી જ ડાઉન છે સમગ્ર પાકિસ્તાનમાં ઇન્ટરનેટ ડાઉન છે ગઈકાલે રાત્રે વાગ્યા બાદ ઇન્ટરનેટ ડાઉન થઈ ચૂક્યું છે લોકોને સોશિયલ મીડિયા યુઝ કરવામાં પણ તકલીફો પડી રહી છે ફેસબુક હોય એક્સ અને ઇન્સ્ટાગ્રામ પણ બંધ કરી દેવામાં આવ્યા છે પાકિસ્તાનમાં કરાચી સહિત અનેક શહેરોમાં હાઈ એલર્ટના સમાચાર પણ વહેતા થયા છે

डी कंपनीનો ચીફ પણ રહી ચૂક્યો છે આ દાવદ ઇબ્રાહિમ પાકિસ્તાનમાં છુપાયો છે દાવદ ઇબ્રાહિમ જો કે પાકિસ્તાન હજુ સુધી આરે આ વાતનો સ્વીકાર નથી કરતું હંમેશા છુપાવતું જોવા મળ્યું છે આ તરફ ભારતનો મોસ્ટ વોન્ટેડ આતંકી છે દાવદ ઇબ્રાહિમ યુએનએ જાહેર કર્યો છે گلوبલ ટેરરિસ્ટ گلوبલ ટેરરિસ્ટ નો કિતાબ તેના માથે છે આ તરફ દાવદ પર પાકિસ્તાન હંમેશા ખોટું બોલે છે

मां पन हार्ट अटेक थी, अफ्वा थी, अफ्वा दौर सतत 2017 માં પણ हार्ट अटैक થી મોત ની અફવા ફેલાઈ હતી અફવાઓ નો દોર સતત 2016 થી ચાલ્યો આવે છે 2020 માં કોરોના થી મૃત્યુ ના સમાચાર પણ પ્રાપ્ત થયા હતા 2020 માં પણ આજ પ્રમાણી ની જાણકારી વહેતી થઈ હતી 2023 ની વાત કરીએ અહી ઝેર આપી મારવાના સમાચાર ગઈકાલે મોડી રાત થી વહેતા થયા છે